हेलो मिस्टर जगदीश जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। आप जहाँ कहीं भी होंगे कृपया एक बार किंतु समय निकालकर फोन को रिसीव करें, वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है आपसे। मिस जगदीश जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपको, आप जहाँ कहीं भी होंगे एक बार किंतु समय निकालकर फोन को रिसीव करें, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस जगदीश जी, प्लीज पिक अप द कॉल।